morning guys, this is Amit and welcome back to the channel. Now it's 5:30. हम लोग सुबह उठे थे 4:50 को शायद, और उठ के तैयार होने में, सामान पैक करने में आधा घंटा 40 मिनट लग गया। सो गाइस, हम लोग निकल चुके हैं अभी कोणार्क जाने के लिए। मन तो था कि आज कोणार्क जाके सनराइज़ देखेंगे, लेकिन कल रात को बहुत लेट से सोए हम लोग। यहाँ से कोणार्क 62 किलोमीटर और मे भी 1.5 घंटा, मैक्सिमम 2 घंटा लगेगा। दो घंटे के अंदर अंदर हम लोग पहुँच जाना चाहिए। सो गाइस, हम लोग अभी है NH 316। ये हाईवे भुवनेश्वर से पूरी कनेक्ट करता है। अभी वेदर तो बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन 10-12 बजे के बाद असलियत पता चलेगा। और एक बात कहना चाहूँगा, यहाँ का जो रोड्स है ना, रोड्स का कंडीशन बहुत अच्छा है और कोलकाता से तो बहुत गुना अच्छा है। मैंने जिस रोड में ट्रैवल किया उस रोड का बात बोल रहा हूँ मैं। कंडीशन बहुत अच्छा है, आप लोग देख सकते हो। ये रोड भी बहुत बढ़िया है। कल से लेके आज तक अभी भी घटिया रोड मिला नहीं। हम लोग कितना किलोमीटर आए अभी? 14 किलोमीटर। 14 किलोमीटर बाद अचानक से देखा इधर पूरा फॉग से भरा हुआ है ये साइड। अभी स्टार्ट हो गया सिंगल लेन रोड। मे बी अगला 40 किलोमीटर ऐसा ही होगा। आई एम नॉट श्योर, लेट्स सी। बहुत मस्त जगह है, मस्त, ऑसम। ये व्यू, वाह। वो देखिए सनराइज हो रहा है उधर मेरा लेफ्ट साइड में। आई एम नॉट श्योर दिखाई दे रहा है कि नहीं आप लोगों को। तो ये सनराइज़ देखने के लिए लोग सुबह सुबह जाते हैं चंद्रभागा बीच, और उसका बगल में ही है कोणार्क सन टेम्पल। तो ये सनराइज़ देखने के बाद हम लोग को मन कर रहा है कि काश हम लोग सुबह आ जाते देखने के लिए। तो मैं भी हम लोग संडे को जब भुवनेश्वर से कोलकाता जाएंगे, जिस दिन रिटर्न का वक्त, उस दिन सुबह सुबह में भी 2-3 बजे इधर आ जाएंगे, बस सनराइज़ देखने के लिए। ये प्लान अब भी बनाया हम दोनों ने, तो देखते हैं कितना सक्सेसफुल होता है। वाव, अभी रिफ्यूल का 6 लीटर, 6 पॉइंट समथिंग। एक्चुअली ये बाइक पे तो ऑयल इंडिकेटर है नहीं, तो कैलकुलेशन करना कभी कभी मुश्किल हो जाता है। एक्चुअली मुझे अभी बहुत भूख लगा, इसलिए कुछ खाना ज़रूरी है। तो सामने कोई भी अगर दुकान मिल जाएगा तो रुक के थोड़ा चाय पानी हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग हमारा ब्रेकफास्ट करने वाले हैं। चाय बिस्किट काफ़ी है। कल चाय होगा ना? 2 कप दे दीजिए चाय। चाय तो बहुत बढ़िया था, मज़ा आ गया पी के। कल से लेके आज तक उड़ीसा में जहाँ जहाँ चाय पिया मज़ा आया। कोणार्क यहाँ से 2.2 किलोमीटर दूर है ये स्पीड ब्रेकर। ओके, तो हम लोग आ गए सन टेम्पल, लेकिन কি করব এখানে তো লাগছে না বাইক রেখে জিনিস রেখে কোথাও যাওয়া যাবে বলে। ये सामान कहीं पे रख सकते? नहीं ये सामान
ओके गाइस, तो थोड़ा प्लान चेंज हो गया हम लोग का। अभी सुबह सुबह सोचा था कि सन टेम्पल जाएंगे, थोड़ा उधर टाइम स्पेंड करके उसके बाद जाएंगे चंद्रभागा बीच, लेकिन हम लोग के साथ जो सामान है वो रख के जाने के लिए कोई जगह नहीं है। तो अभी सन टेम्पल तो कैंसिल, तो अभी जा रहे बीच जा रहे हैं हम लोग। तो नेक्स्ट दिन जब हम लोग रिटर्न करेंगे रामभा से, हम लोग रुकेंगे यहाँ पे कोणार्क के पास, तो इधर रुकेंगे, तो उस दिन हम लोग घूमेंगे। सो आ गया ये बीच हम लोग का ठीक सामने ही है। समुंदर तुम्हें देखो नहीं है तो कौन? ऑसम ऑसम, वाओ, मस्त मस्त ऑसम व्यू है सीरियसली। समुंदर हमेशा ही अच्छा लगता है मुझे, ऑसम ऑसम। लेकिन सबसे टेंशन है सामान का, हम लोग जहाँ भी जाए सामान लेके जाना पड़ेगा। तो अभी हम लोगों ने ATV राइड किया, बहुत मज़ा आया। तो मैंने पहले कभी किया नहीं था, आज फर्स्ट टाइम था, तो इसलिए करने का मन किया। एक्चुअली मैं 2 बार चक्कर काटा यहाँ पे। बस ये जगह से, मेरा पीछे की जगह देख रहे हैं आप लोग, यहाँ से झंडा जो दिखाई दे रहा है वहाँ तक जाना है, फिर रिटर्न आना है। तो देखिए है ऑलमोस्ट आना जाना लेकिन 200 मीटर होगा। ऐसा नहीं कि जंप करके जा रहे हो, टर्निंग ले रहे हो, ऐसा कुछ नहीं है। और एक राइड का 100 रुपये। तो ये था ATV के बारे में, और मेरे लिए तो नया एक्सपीरियंस था, तो मज़ा आया। तो अभी हम लोग देखते हैं, यहाँ पे कुछ टाइम रुकेंगे और उसके बाद निकल जाएंगे छातापाड़ा के लिए। तो बाइक में वैसे सैडल बैग में कपड़ा उपड़ा वो सब रख के आए, और जो कैमरा है और उसके साथ साथ जो कीमती चीज़ें हैं वो साथ में एक बैग लाए हैं, वो बैग में लेके हम लोग घूम रहे हैं। और ये सब तो खोल के रखने का जगह ही नहीं है, तो इसलिए ये सब पहन के ही मैं घूम रहा हूँ। अंदर का मलाई मुझे खाना है, जो मुझे अच्छा लगता है। अभी जाएंगे छातापाड़ा, यहाँ से 84 किलोमीटर जैसा है, देखते हैं। और मेरीन ड्राइव अभी होने वाला है। तो हम लोग को एक रास्ता दिखाई दिया इधर से, ये पता नहीं कहाँ जाता है, कहाँ गया रास्ता, खुदा ये लो, अच्छा सामने, ये पता नहीं किधर जाता है। मन कर रहा है कि थोड़ा सामने से जाके फिर आ जाए, तो देखते हैं, थोड़ा जाएंगे और उसके बाद यहाँ से रिटर्न आ जाएंगे।
उठने का टाइम प्रॉब्लम होगा। ओह हाँ যাবে দিকে ওই ধরো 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 নামো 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 ধাক্কা দাও এইদিকে না উল্টা দিকে ধাক্কা দাও মানে उठाओ गिरने वाला था अभी। रिटर्न रिटर्न बाइक थोड़ा खींचो हाँ बैठो रुक गया बाइक ओह शिट चलो मैं उतर जाता हूँ, मैं गिरना नहीं चाहता। हाँ उतर जाओ इधर जगह अच्छा है लग रहा है। नहीं नहीं स्पीड देने से स्लिप हो जाएगा। एक्चुअली सामान भी है इसलिए हो गया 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 हो। जहाँ तक भी गए मुझे तो थोड़ा बहुत मज़ा आया क्योंकि का कोई रीज़न नहीं है, बस मज़ा आ गया। वाओ बहुत खूबसूरत है। ऑसम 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 ऑसम। ये बहुत सुंदर है। ये दोनों के बीच ये जो रोड है देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। NH316 ये रोड एक्चुअली डायरेक्ट पुरी तक जाता है, तो हम लोग पुरी होके सतापाड़ा जाने वाले हैं। पुरी ऐसे ज़्यादा दूर नहीं है। ये भालो लागছে रे रास्ताটা, बहुत सुंदर है ये रोड, बहुत सुंदर है। हाँ हाँ रोड भी बहुत क्लीन है, दोनों साइड का पेड़ मतलब मस्त, बहुत अच्छा लग रहा है। ओह ओह अरे बहुत मजा आ रहा है। ए सुंदर ना उज्जवल, ओफ सच में आप लोग अगर आ रहे हो कोणार्क तो ये रोड पे ज़रूर एक बार मतलब आइएगा प्लीज़। सीरियसली बहुत अच्छा लगेगा, बहुत अच्छा लगेगा ये रोड। सो गाइस अभी हम लोग बस कोणार्क से 15-20 किलोमीटर ही दूर है, ज़्यादा दूर गए जा नहीं पाए क्योंकि रास्ता में बहुत देर रुके थे हम लोग, फोटो सेशन किया और अभी हम लोग को थोड़ा थोड़ा भूख लग रहा है, तो रोड के पास ही एक होटल मिल गया, होटल सूरज बटिका। तो अभी हम लोग यहाँ पे आए हैं इस होटल पे, अभी खाएंगे। बाइक अंदर पार्क कर लिया। उज्जवल बहुत टायर्ड नहीं है, मुझे थोड़ा खाना है, पेट पूजा करना है, उसके बाद मैं थोड़ा फील अच्छा करूँगा। चेहरा देख के तो लग रहा है टायर्ड हो बहुत। टायर्ड हूँ मतलब खाने के लिए खा पी लेंगे बस, उसके बाद बिंदास हो जाएंगे फिर से। ठीक है। जैसे बीच में मुझे बहुत अच्छा लगा, चंद्रभागा बीच वो तो बहुत अच्छा जगह था। चंद्रभागा बीच में मुझे बहुत अच्छा लगा। हाँ और उधर से आके थोड़ा मतलब ये जो रास्ते में थोड़ा मैं टायर्ड हो गया। तुम थोड़ा उधर गए थे तो मुझे बाइक को ठेलना पड़ा था, तो इसलिए मैं थोड़ा टायर्ड हो गया। तो अभी खा पी के लेके थोड़ा इंजन को थोड़ा गर्म करके फिर निकलेंगे। तो अभी मिलते हैं खाने के बाद। तो चलते हैं हम लोग। तो खाना पीना हो गया, पेट पूजा हो गया। अभी हम लोग का डेस्टिनेशन से हम लोग 74 किलोमीटर दूर है और पूरी यहाँ से 13 या 14 किलोमीटर।
तो देखते हैं कितना टाइम लगता है अभी। ओके गाइस, तो अभी टाइम हो रहा है 12:30 और 42 किलोमीटर जाना है हम लोग को। तब जाके पहुंचेंगे छातापाड़ा और वहां से वेसल्स लेके चिल्का लेक क्रॉस करेंगे। उसके बाद जाएंगे रामभा। तो छातापाड़ा तक जाने में और 1-1.5 घंटा लगेगा हम लोगों को। अभी कोई टेंशन नहीं, आराम आराम से जाएंगे। लंच भी हो गया हम लोगों का। यहाँ का रास्ता बहुत अच्छा है, क्वालिटी बहुत अच्छा है, मेंटेन किया है। यहाँ पे एक चीज़ अच्छा लगा मुझे, जैसे कि अगर कोई स्पीड ब्रेकर है रास्ता पर तो उससे पहले एक साइन बोर्ड लगा हुआ होता है और उसमें स्पीड ब्रेकर का सिंबल होता है। तो इससे पता चल जाता है कि सामने स्पीड ब्रेकर है और बाइक को पहले से स्लो करना है। कभी कभी तो ऐसा भी हुआ है कि बोर्ड लगा हुआ है स्पीड ब्रेकर का, लेकिन सामने स्पीड ब्रेकर ही नहीं है। एक बजा और लग जाओगे 20-25 मिनट लग जाओगे। रेल बंद हुआ इसी वजह से बीजेडी, ये राज्य का जो होता है ना राजनीति, हाँ बीजेडी और बीजेपी का मदद जो खत्म किया। हाँ लेकिन आप लोग वोटिंग के लिए जाओगे, ठीक है? हाँ, तो आप लोग रंबा किस लिए जाओगे? ऐसे रहेंगे उधर। हाँ, इसका जाओगे लास्ट बीच। हाँ हाँ, हाँ, हम तो जाऊंगे उधर, आपका साथ साथ जाऊंगे। अच्छा ठीक है आइए चलते हैं। ये रोड पे सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है, गाय भैंस ये सब रास्ता के बीच घूमते रहते हैं, तो ये चीज़ थोड़ा ध्यान रखना है। हाँ? क्या? सीधा जाएंगे, सीधा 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 सीधा। छातापाड़ा 8 किलोमीटर। जो हवा आ रहा है ना, ये बहुत अजीब है, इसके वजह से चलाने में प्रॉब्लम हो रहा है। सो पहुंच गए छातापाड़ा। बढ़िया, बहुत खूब। वेसल बंद रामबा आज उल्ली बेसल बंद रामबा रामबा रंबा जीवो रिजर्वेशन करके जीवो। बाइक लेके जाएगा 5 की 5 ये बेसल बंद ओ आज उल्ली रे बेसल बंद बरम पड़ा पूरी रहिबो जगन्नाथ दर्शन काल सकाळ आज उल्ली बंद कौन कोसनी एकला गोटे पर्सनल डॉग नहीं गिरी। हाँ देखते भैया, रामभा जाना है। वेसल कितना बजे मिलता है इधर? हाँ बंद है क्यों? बंद नहीं कि बंद बेसल बंद है। बेसल बंद हो चुके जी, बेसल नहीं चल रहा है। अच्छा, आपको एक काम कीजिए, वो जो घाट है ना उधर, हाँ बोट में उठाना पड़ेगा आपको। बोट से जाएगा? हाँ, बोट से जाएगी, उधर से आगे गोदाम। हाँ, बोट से जाएगा। रिस्क नहीं होगा? ना कुछ नहीं। रिक्स आपको तो रिजर्व करेगी तो रिक्स नहीं है, किंतु रिजर्व नहीं करे तो रिक्स है। क्या रिजर्व नहीं करने से बहुत घाट होता है, ज़्यादा से ज़्यादा लोडिंग। अच्छा
रिजर्व करेगा तो एक ही जाएगा, उनके साथ तो कोई भी नहीं जाएगा आपके साथ। कितना टाइम लगेगा क्रॉस करने में? 30 मिनट लगेगा। 40 मिनट। तो आपका ज़्यादा से ऑयल बचेगा, नहीं तो बुल्ली की जाएगा तो हाँ नहीं तो ज़्यादा रोड हो जाएगा। नहीं, ऑयल बचाने का चक्कर में गिर गया तो प्रॉब्लम हो जाएगा ना। नहीं होगा। ऐसे बोट में, छोटा बोट में प्रॉब्लम नहीं होता है तो भी? ढेव ज़्यादा नहीं है ना अंदर? ढेउ होता है, अच्छा लेकिन हमारा जो रिजर्व जाएगा तो ढेउ कुछ नहीं करता है, लेकिन एक ही बोट में एक ही गाड़ी जाए ना, हाँ कुछ नहीं दिक्कत होगा। अच्छा लेकिन जो ज़्यादा गाड़ी जा रहा है हाँ उनका हम भी कुछ बोल नहीं सकता है, हमारा घाट है अच्छा लोकल लोग जाने के लिए, अच्छा। इधर से उठा के ले जाएगा, अच्छा अगर कम पैसा में हो जाएगा। होली की वजह से आज वेसल नहीं चल रहा है, तो हम लोगों ने डिसाइड किया है कि जो छोटा बोट होता है उससे जाएंगे और उस पर बाइक उठा के क्रॉस करेंगे लेक। कहाँ रास्ता कहाँ है? तो डर तो लग रहा है मुझे थोड़ा थोड़ा। ये उठाना है ऊपर, चलो बैग पे पहले लेके चलते हैं। उतरो। हैप्पी होली। बैग उतार देते हैं। अय्या खींचो अय्या तो हम लोगों ने ये बाइक को कर लिया है। ओके ये उठ जाएगा। हाँ हेलो, कैसा लगा? फट के हाथ में आ गया। मैं दौड़ से उधर से खींच रहा हूँ इधर से। ओह अय्या बाइक उठा लिया। उधर आप लोग देख पा रहे हो सबका बाइक उधर एक के बाद एक लगा हुआ है। मेरा तो एनफील्ड था, भारी था, डर लग रहा था। और इधर छोटा सा एक लकड़ी था जहाँ से बाइक उठा रहा था, तो मुझे और भी डर लग रहा था कि उठा पाएगा कि नहीं। और उन्होंने अकेले उठाया, बाइक को मूव किया, इतना भारी बाइक को उठा के मतलब शिफ्ट किया बाइक को, तो बहुत बड़ा बात है। उड़ीसा का रोड का जितना भी तारीफ करो उतना कम है। अभी बस लेक से उतरे और आप देखो सड़क कितना अच्छा है।
ये जगह का सीनिक ब्यूटी बहुत बढ़िया है, जैसे आप लोग देख पा रहे होंगे, मस्त है। उधर सनसेट हो रहा है मेरा राइट साइड में। উজ্জ্বল, আমার রাস্তাটা বেশি ভালো লেগেছে, এই রাস্তাগুলো। आई लव दिस टाइप ऑफ रोड्स सीरियसली, क्योंकि ये सिर्फ रास्ता नहीं है, आसपास में सीनिक ब्यूटी है, ग्रीनरीज है। हाईवे, एक्सप्रेसवे इसके सामने कुछ भी नहीं है मेरे लिए। स्पीड से चला नहीं सकते ज़्यादा, लेकिन मैं खुद एंजॉय कर के चला रहा हूँ। जितना भी स्पीड है मेरे लिए काफ़ी है, उतना, उससे ज़्यादा उतना ज़रूरत भी नहीं है स्पीड। मेन बात है कि मैं एंजॉय करके चला रहा हूँ ये रोड पे। ट्रैफिक का झंझट नहीं है, व्हीकल्स बिल्कुल नहीं है, और ये सब बहुत मज़ा आता है ये सब। आई लव्ड इट सीरियसली। এটা ওভারব্রিজ দেখাচ্ছে উজ্জ্বল, এটা জল দেখাচ্ছে, এটা आमियों भावची। अरे गूगल मैप में ये जो हम लोग जा रहे हैं अभी, ये पता नहीं गोप्रो में रिकॉर्ड हो रहा है कि नहीं, ये जगह दिखा रहा है कि ब्रिज है ये देखिए नीचे जो कलर है वो ब्लू है, इसका मतलब पानी है और ये ब्रिज है, ऐसा दिखाई दे रहा है इसको। ये क्या लेके जा रहा है? घास। कितना हुआ? कितना हुआ प्राइस? 325। हेलो, है वो? है बाबू मत 30 किलोमीटर डिहिया से। रास्ता पूरा अंधेरा हो चुका है, कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। मेरा ये अभी खोलना ही पड़ेगा। यहाँ से और 30 किलोमीटर जाने में लग जाएगा 1.5 घंटा, तो हम लोग पहुँचेंगे 8 बजे। भाई थोड़ा साइड दे दो। साइड दे दो हमको। ओफ, द रोड्स आर ऑसम, लेकिन एक प्रॉब्लम बस, अंधेरा, पूरा अंधेरा है। फिर भी ये लाइट, पावर लाइट जलाने के बाद तो काफ़ी अच्छे से दिखाई दे रहा है। तो एट लास्ट हम लोग पहुंच गए रंभा। अभी टाइम हो गया 8। एक्चुअली हम लोग बीच में एक रेस्टोरेंट में रुके थे और वहाँ से खाना पैक कर लिया डिनर के लिए। सामान वामान तो अभी बाइक में ही है। अभी मैं अंदर जाऊँगा और सब फॉर्मेलिटीज़ करने वाला हूँ अभी। और मैं आपको बता दूँ, ये पंथ निवास है, ये उड़ीसा गवर्नमेंट का अंडर में आता है। हाँ। ओके, हाँ, वाह, अच्छा, सही है, मूनलाइट, ठीक है, थैंक यू। इधर लेक जाने का रास्ता यही है ना, इधर से ही? हाँ, वो साइड में है रास्ता पूरा। अच्छा, और कितना देर रुक सकते हो उधर? कल सुबह 5 बजे खुलेगा। अभी बंद है। अच्छा, अभी बंद है, अभी गेट बंद है। कल सुबह 5:30 बजे बोल देंगे वो रिसेप्शन काउंटर पे। अच्छा, वॉचमैन है, वो खोल देंगे। अच्छा, ठीक है।
जानीगुड़ा से रामभा का जो रोड है, ऑसम रोड बहुत मज़ा आया राइड करके। उसका आसपास का सीनिक ब्यूटी, मतलब क्या बोलूँ, मुझे एक्चुअली इस टाइप का रोड बहुत पसंद है। जैसे आप अगर मुझे बोलोगे कि हाईवेज में राइड करना, एक्सप्रेसवे में राइड करना, या फिर इस टाइप के विलेजेस का अच्छा रोड में राइड करना, विलेजेस का गंदा वाला रोड नहीं, अच्छा वाला रोड, तो मैं विलेज वाला रोड में मेरे लिए रिकमेंड करूँगा। ये मेरा फेवरेट है। तो अभी 60 किलोमीटर आने में बहुत टाइम लग गया, अंधेरा भी हो गया था, स्ट्रीट लाइट नहीं था बिल्कुल, और थोड़ा प्रॉब्लम हुआ, लेकिन मज़ा आया। मैं अगर आज का पूरा दिन का ट्रिप को एनालाइज करूं तो लास्ट का जो ये एंड है, जानीगुड़ा से रामभा तक का राइड, आज का पूरा दिन का ट्रिप का बेस्ट लगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले ब्लॉग पे, तब तक के लिए बाय बाय।